हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू अनदर लेक्चर ऑन ग्रेज एलर्जी। लेट नॉट एम्बिशन मोक देयर यूजफुल टॉयल, देयर होमली जॉयज एंड डेस्टिनी ऑब्सक्योर, नॉर ग्रैंडियर हियर विद अ डिसडेनफुल स्माइल, डिसडेनफुल फुल ऑफ कंटेम्प्ट, तिरस्कार को स्माइल, द शॉर्ट एंड सिंपल एनल्स ऑफ द पुअर। हाँ, कहता है लेट नॉट एम्बिशियस पीपल, लेट नॉट एम्बिशन एम्बिशन एम्बिशियस पीपल, कहता है द पोएट विशेस टू से दैट द रूड फोर फादर्स ऑफ द विलेजर्स हु आर लाइंग बरीड इन दीज ग्रेव्स लिव्ड अ वेरी सिंपल लाइफ and they did not perform very, very important or historic deeds in their life. Their life was simple, they enjoyed simple and ordinary pleasures and lived unknown and humble life. But the ambitious people should not laugh at their simple life, because no doubt they lived a humble life, but the deeds they performed were simple but useful for mankind. जैसे हमारे यहाँ पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री जी ने नारा दिया था, जय जवान जय किसान। तो हम किसी भी प्रकार से किसान का जो कंट्रीब्यूशन है, फार्मर्स का जो कंट्रीब्यूशन है सोसाइटी के लिए, हम उसको इग्नोर नहीं कर सकते। आज भी हमारा किसान जो है वो सिंपल लाइफ जीता गांव में, लेकिन किसान के बिना लाइफ पॉसिबल नहीं होगी। वही बात पोइट कह रहा है, जस्ट यूजफुल टॉयल, टॉयल लेबर, दे डिड नॉट क्रिएट हिस्ट्री but they did wonderful job for the society, because the well-being of the society depends on the labor of the farmers. So the ambitious people should not laugh at their simple life, their homely joys. They enjoyed simple and ordinary pleasures. उनकी लाइफ में बहुत ज़्यादा ambitions नहीं थी, उनकी लाइफ में बहुत ज़्यादा ambitions नहीं थी, लेकिन जो भी थे वो अपनी families के साथ enjoyed simple and ordinary life and destiny obscure unknown. They were destined to live an unknown life, they lived an unknown life. People do not know about their lives, about their history, but useful toil. So the ambitious people should not laugh at their labor. Now grandeur, grandeur, people who love pomp and show, दिखावा, बहुत भव्यता पसंद लोग, let not people who love pomp and show, who hold high positions, they should not listen with a scornful smile the short and simple annals of the poor. They should not listen with this scornful smile to the brief and simple life story of these poor villagers who are lying buried in their graves, who lived an unknown life. So we can say the ambitious people, the grand people, the people holding high positions in the society should adopt
a sympathetic attitude towards these villagers. Okay? The boast of heraldry. Heraldry, family history, genealogy, the pomp of power, and all the that beauty, all that wealth ever gave, awaits alike the inevitable hour. Inevitable hour, inevitable, unavoidable, avashyambhavi. Inevitable hour, hour of death. The paths of glory lead but to the grave. Yes. People may be proud of their family history. People may be proud of their family record. But death does not make any difference between the rich and the poor, the weak and the strong, the high and the low. Death treats all alike. Death treats each and everyone in the same manner. So those people who are proud of their family history, the pomp of power. Yes, people who are in powerful positions, people who love to show their power, people who are powerful, all that and all that beauty, and people who achieved something in their lives on the basis of their beauty. हमारी कितनी मिस वर्ल्ड है, मिस यूनिवर्स हैं, फिल्म इंडस्ट्री में गई, नाम कमाया, पैसा कमाया, लोग जानते हैं, पावरफुल लोग हैं, ऑल दैट वेल्थ एवर गिव, एंड पीपल, रिच पीपल हु अचीव सो मैनी थिंग्स, हु गेन नेम एंड फेम बिकॉज ऑफ देयर वेल्थ. They are rich, they can do whatever they like. People know them, people respect them. Awaits like the inevitable. But everybody, whether someone is powerful, whether someone is born in a rich family, whether someone is very beautiful, or someone is very powerful, or someone is very rich, all these gifts, all these things are nothing before death, which is all powerful and all conquering. And death, I told you, death treats all in alike, in the same way, equally. Death ke samne sab समान है, कोई छोटा नहीं है, कोई बड़ा नहीं है. इसलिए अवेट्स अलाइक अलाइक इन द सेम वे. हम सब पावरफुल, रिच, स्ट्रॉन्ग, बॉर्न इन अ रिच फैमिली एंड ब्यूटिफुल, वी ऑल आर वेटिंग फॉर द अनअवॉइडेबल आर ऑफ डेथ. हम सब समान रूप से मृत्यु के उस अवश्यंभावी समय का इंतजार करते हैं. द पाथ्स ऑफ ग्लोरी लीड बट टू द ग्रेव. मीन्स हाउ सो एवर ग्लोरियस द पाथ ऑफ लाइफ इज, हाउ सो एवर ग्लोरियस द पाथ इज, इट अल्टीमेटली लीड्स टू द ग्रेव. मीन्स हाउ सो एवर beautiful, howsoever full of excitement, howsoever our life is, जीवन कितना ही अच्छा हो, कितना ही भव्य हो, कितना ही शानदार हो, but it ultimately ends in death. मृत्यु हम सब की होती है, भले ही हम कितने ही अमीर, गरीब, ताकतवर, कमजोर कैसे भी हों, लेकिन मृत्यु हम सबकी होती है. हाँ, नॉर यू ये प्राउड इम्प्यूट टू दीज द फॉल्ट, इम्प्यूट एस्क्राइब,
नॉर यू, हाँ, और ना ही तुम, यू प्राउड, ई प्राउड, प्राउड प्राउड पीपल, और ना ही तुम लोग जो अपनी डिफरेंट तरह की, जो अपनी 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 डिफरेंट तरह की जो उनकी पजेशंस हैं, वो अपने उन पजेशंस के लिए उनको गर्व है, बट दे शुड नॉट ब्लेम दीज हम्बल विलेजर्स, बट दे शुड नॉट ब्लेम दीज हम्बल विलेजर्स दैट दे कुड नॉट अचीव एनीथिंग एनीथिंग इन देयर लाइव्स, नॉर ही नॉर यू, ये प्राउड पीपल इम्प्यूट टू दीज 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 दैट विलेजर्स द फॉल्ट, हाँ, लेकिन हमें इन विलेजर्स को किसी प्रकार का कोई दोष नहीं देना चाहिए। इफ मेमोरी ओवर देयर टॉम नो ट्रॉफीज रेज, हाँ, ट्रॉफीज मॉन्यूमेंट, इफ मेमोरी इन देयर मेमोरी ओवर देयर टॉम, टॉम कब नो ट्रॉफीज रेज, इफ देयर रिलेटिव्स देयर फ्रेंड्स डिड नॉट, देयर फैमिली मेंबर्स डिड नॉट कंस्ट्रक्ट एनी मॉन्यूमेंट ऑन द ओवर देयर ऑन देयर ग्रेव्स टू कीप देयर मेमोरी अलाइव, इट डज नॉट मीन दैट देयर लाइव्स वर यूजलेस, हाँ, दे वर हम्बल पीपुल हु बिलीव्ड टू लिव अ हम्बल लाइफ वेयर थ्रू द लॉन्ग ड्रोन आइल एंड फ्रेटेड वॉल्ट द पीलिंग एंथम स्वेल्स द नोट ऑफ प्रेज, हाँ, इट डज नॉट मैटर इफ नो मॉन्यूमेंट वॉज इरेक्टेड ओवर देयर ग्रेव्स, इट डज नॉट मैटर इफ पीलिंग एंथम, पीलिंग एंथम इंक्रीजिंग साउंड ऑफ प्रेयर, इट डज नॉट मैटर इफ नो प्रेयर वॉज नो प्रेयर वॉज सैड इन द इन द चर्च इन दियर मेमोरी वेयर द साउंड ऑफ प्रेयर कैन बी हर्ड फ्रेटेड कार्व्ड वॉल्ट आस्ट शेप, वो चर्च जो अंदर से आर्च शेप में है, मेहराब की आकृति में है, और जो अंदर से फ्रेटेड है, वॉल्ट फ्रेटेड डेकोरेटेड है, कार्व्ड है, अच्छा सुंदर बना हुआ है, बट इफ इन देयर मेमोरी नथिंग सच हैपन्ड, नो प्रेयर वॉज सेड, नोबडी मिस्ड देम, नोबडी प्रेड फॉर द पीस ऑफ देयर सोल, इट डज नॉट मीन दैट वी शुड लाव एट दिस एट द लाइफ ऑफ दिस हम्बल विलेजर्स, देयर लाइफ वॉज एज इम्पोर्टेंट एज एनीबडी एल्स, सो वी शुड हैव सम रेस्पेक्ट फॉर दिस डेड विलेजर्स, इट डजंट मेक अ डिफरेंस इफ एनी मॉन्यूमेंट वॉज नॉट मेड ओवर देयर ग्रेव्स, इट डजंट मैटर इफ प्रेयर वॉज नॉट सेट फॉर द पीस इन इन साइड द चर्च अलॉन्ग द आइल टू कीप देयर मेमोरी अलाइव, थैंक यू।